छोटे से गांव में राघव नाम का एक गरीब किसान रहता था। उसके पास ज्यादा कुछ नहीं था, बस एक छोटा सा घर और उसका सबसे प्यारा दोस्त, एक कुत्ता जिसका नाम था शेरू। शेरू कोई साधारण कुत्ता नहीं था, वह राघव की परछाई था। खेत में, घर में, बाजार में, हर जगह उसके साथ। राघव भी शेरू को अपने बच्चे की तरह प्यार करता था। खुद भूखा रह जाता, लेकिन शेरू को खाना जरूर खिलाता। एक दिन राघव को शहर काम से जाना पड़ा। गांव में रात होने लगी। घर में सिर्फ राघव की बूढ़ी माँ थी। आधी रात को कुछ चोर घर में घुस आए। शेरू ने हल्की सी आहट सुनी, उसके कान खड़े हो गए। उसने जोर से भौंकना शुरू किया। चोर घबरा गए, लेकिन उनमें से एक ने शेरू को डंडे से मार दिया। शेरू जख्मी हो गया, लेकिन उसने हार नहीं मानी। वह पूरी ताकत से चोर के पैर पकड़कर लिपट गया। शोर सुनकर पड़ोसी जाग गए, चोर भाग गए। सुबह जब राघव लौटा तो उसने देखा शेरू दरवाजे पर पड़ा था, सांसें धीमी, शरीर घायल। राघव की आंखों में आंसू आ गए। वह शेरू को गोद में लेकर रोने लगा। मेरे दोस्त, तूने मेरी मां को बचा लिया। शेरू ने आखिरी बार अपनी पूंछ हिलाई और राघव की तरफ प्यार से देखा। फिर उसकी आंखें हमेशा के लिए बंद हो गईं। राघव फूट फूट कर रो पड़ा। उस दिन राघव ने अपने खेत के पास शेरू के लिए एक छोटा सा पत्थर लगाया, जिस पर लिखा था, यहां सो रहा है मेरा सच्चा दोस्त, जिसने अपनी जान देकर मेरा घर बचाया। समय बीत गया, लेकिन राघव जब भी उस पत्थर के पास जाता, उसे लगता शेरू आज भी उसकी रखवाली कर रहा है। ऐसी ही और मजेदार कहानियां सुनने के लिए लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।